तो जय श्री राम भाइयों, आज है मेरा डे 9। मैं लगा रहा हूँ पेड़ मेरे हर एक फॉलोअर के नाम से। तो आपको करना क्या है, मेरी आईडी को फॉलो कर। तो भाइयों, ये पेड़ है आशीष नेहरा के नाम से। तो भाइयों, ये पेड़ है हर्ष यादव के नाम से। तो भाइयों, मैं आपके नाम से भी एक पेड़ जरूर लगाऊंगा। आप मेरी आईडी को फॉलो कर लो। आप मुझे हर रोज एक प्रेरित करते हो एक नया पेड़ लगाने के लिए। जय हिंद, जय भारत।